सुबह सुबह जब आप उठते हैं तो क्या आपको पक्षियों का मीठा गीत सुनाई देता है? क्या आपने कभी सोचा है कि ये छोटे से दोस्त गाना क्यों गाते हैं? इसका पहला रीजन है प्यार। नर पक्षी गाना गाकर मड़ा पक्षियों को इम्प्रेस करते हैं ताकि उन्हें अपना पार्टनर बना सके, जैसे हम गाना गाकर अपने दोस्तों को खुश करते हैं। दूसरा रीजन है अपना घर बचाना। जब पक्षी गाना गाते हैं वो दूसरे पक्षियों को बताते हैं कि ये मेरा इलाका है, यहाँ मत आना, जैसे हम अपने खिलौने दूसरों से बचाते हैं। तो पक्षियों का गाना सिर्फ गाना नहीं, उनका अपना मैसेज है ना? अमेजिंग। अगला क्यों आप क्या जानना चाहते हैं कमेंट में बताइए और द वाई फैक्ट्री को सब्सक्राइब कीजिए।